हाय नमस्कार, मैं हूँ गीता शर्मा और आपके बीच उपस्थित हूँ एक कविता के साथ। जैसा कि आप जानते हैं, हमेशा मैं आपके बीच कविता के साथ ही उपस्थित होती हूँ। तो आज भी मैं एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अर्थपूर्ण कविता के साथ आपके बीच उपस्थित हुई हूँ और आशा करती हूँ कि ये कविता आप लोगों को बहुत बहुत पसंद आएगी। इसे अपने बच्चों के साथ शेयर ज़रूर करें, उन्हें ज़रूर बताएं। कविता की ओर में बढ़ूँ इससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जो कुछ भी मैं डालूँ, जो भी कविता डालूँ, जो भी आपके लिए शेयर करूँ, जो भी आपके लिए लेकर आऊँ, वो सीधा आप तक पहुँच जाए। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी के लाइक्स, आप सभी के कमेंट्स एक मोटिवेशन का काम करती है। तो प्लीज़ पसंद आए कविता यदि, तो इसे लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। चलिए चलती हूँ मैं आज के मुख्य बिंदु की ओर। आज जो मैं कविता लाई हूँ उसके शीर्षक है सतपुरा के घने जंगल। सतपुरा के घने जंगल, ऊँघते अनमने जंगल। सतपुरा के घने जंगल, ऊँघते अनमने जंगल। झाड़ ऊंचे और नीचे चुप खड़े हैं आंख मीचे। घास चुप है, काश चुप है, घास चुप है, काश चुप है, मुखशाल पलाश चुप है। बन सके तो धसो इनमें, बन सके तो धसो इनमें, धस न पाती हवा जिनमें। सतपुरा के घने जंगल, ऊँघते अनमने जंगल। चलो इन पर चल सको तो, चलो इन पर चल सको तो, सरे पत्ते गले पत्ते, हरे पत्ते जले पत्ते। वन्य पद को ढक रहे से, पंख दल में पले पत्ते। चलो इन पर चल सको तो, दलो इनको दल सको तो। ये घिनौने घने जंगल, ये घिनौने घने जंगल, नींद में डूबे हुए से। ऊँघते अनमने जंगल, पैर को पकड़े अचानक, पैर को पकड़े अचानक, अटपटी उलझी लताएं। डालियों को खींच खाएं, प्राण को कसलें कपाएं। सांप से काली लताएं, बला की पाली लताएं। लताओं के बने जंगल, नींद में डूबे हुए से। ऊँघते अनमने जंगल, लताओं के बने जंगल, नींद में डूबे हुए से। ऊँघते अनमने जंगल। मकड़ियों के जाल मुंह पर, मकड़ियों के जाल मुंह पर, और सर के बाल मुंह पर। मकड़ियों के जाल मुंह पर और सर के बाल मुंह पर। मच्छरों के दंश वाले दाग काले लाल मुंह पर। वात झंझा वहन करते, चलो इतना सहन करते। कष्ट से ये सने जंगल, कष्ट से ये सने जंगल, नींद में डूबे हुए से। कष्ट से ये सने जंगल, नींद में डूबे हुए से। ऊँघते अनमने जंगल, कष्ट में डूबे हुए से। ऊँघते अनमने जंगल। अजगरों से भरे जंगल, अजगरों से भरे जंगल, अगम गति से पड़े जंगल। सात सात पहाड़ वाले, बड़े छोटे झाड़ वाले। शेर वाले, बाघ वाले, गरज और दहाड़ वाले। कंप से कनकने जंगल, कंप से कनकने जंगल, नींद में डूबे हुए से। ऊँघते अनमने जंगल। इन वनों के खूब भीतर, चार मुर्गे चार तीतर। इन वनों के खूब भीतर, चार मुर्गे चार तीतर। पाल कर निश्चिंत बैठे, विजनवन के बीच बैठे। झोपड़ी पर फूस डाले, गोंड तगड़े और काले। झोपड़ी पर फूस डाले, गोंड तगड़े और काले। जबकि होली पास आती, जबकि होली पास आती, जबकि होली पास आती, सरसराती घास गाती। और महुए से लपकती, मत करती बास आती। और महुए से लपकती, मत करती बास आती।
गूंज उठते ढोल इनके, गीत इनके, बोल इनके। गूंज उठते ढोल इनके, बोल इनके, गीत इनके। सतपुरा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। जागते अंगराइयों में, जागते अंगराइयों में, खोह खड्डों खाइयों में। घास पागल कास पागल, घास पागल कास पागल, सार और पलास पागल। मत मुर्गे और तितर, इन बनों के खूब भीतर। क्षितिज तक फैला हुआ सा, क्षितिज तक फैला हुआ सा, मृत्यु तक मैला हुआ सा। क्षुब्ध काली लहर वाला, मथित उत्थित जहर वाला। मेरु वाला शेष वाला, एक सागर जानते हो, उसे कैसा मानते हो। ठीक वैसे घने जंगल, ठीक वैसे घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। ठीक वैसे घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। धंसों में धंसो, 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 इनमें डर नहीं है, मौत का यह घर नहीं है। उतर कर बहते अनेकों, कल कथा कहते अनेकों। नदी निर्झर और नाले, इन वनों में गोद पाले। लाख पंछी 100 हिरंदल, लाख पंछी 100 हिरंदल। चांद के कितने किरंदल। झूमते बनफूल फलियां, खिल रही अज्ञात कलियां। झूमते बनफूल फलियां, खिल रही अज्ञात कलियां। हरित दूर्वा रक्त किसलय, पूत पावन पूर्ण रसमय। सतपुरा के घने जंगल, लताओं के बने जंगल। सतपुरा के घने जंगल, ऊँघते अनमने जंगल। चुप खड़े हैं आँख मीचे, सतपुरा के घने जंगल। सतपुरा के घने जंगल, ऊँघते अनमने जंगल। नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। सतपुरा के घने जंगल, नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। बस आज ये कविता मुझे तो बेहद पसंद है और मुझे याद है कि जब मैं समथिंग 7th क्लास में पढ़ रही थी तब ये कविता हम लोगों ने पढ़ी थी और आज भी इस कविता की महत्ता उतनी ही है। ये सतपुरा के घने जंगल का पूर्ण वर्णन है कि किस किस तरह से सतपुरा के घने जंगलों में क्या क्या मिलता है, क्या क्या रहता है, कैसी उसकी रचना है, किस तरह से उसकी बनावट है, किस तरह से संरचना है उसकी और किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है यदि हम उन जंगल से होकर के गुजरना चाहें तो क्या हम उस जंगल से होकर गुजर सकते हैं। तो ये सारी बातें इस कविता में बाखूबी उतारी गई है, बहुत ही खूबसूरती से इसकी रचना की गई है। आज यहीं तक, फिर मैं अगले दिन आपको मिलूंगी एक नई कविता के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।